गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आई एम गुंजन कौर, योर इकोनॉमिक्स टीचर, एंड टुडे आई एम गोइंग टू डिस्कस द फर्स्ट चैप्टर रिमेनिंग पार्ट ऑफ स्टैटिस्टिक्स. वी ऑल नो दैट वी हैव डिस्कस्ड टिल नाउ द डेफिनेशन ऑफ स्टैटिस्टिक्स एंड वन मार्क्स शॉर्ट फॉर्म्स, दैट इज़ कंज्यूमर, प्रोड्यूसर्स, कंजम्पशन, प्रोडक्शन एक्सेट्रा. Now today we are going to start with a new topic, that is features of statistics. We have already done the definition of statistics with its singular and plural form. Now today we will discuss with the features or characteristics of statistics in the plural sense or as numerical data. Okay, now we have 8 points here. These 8 points are as follows. The first one is aggregate of facts. The second is numerically expressed. The third is multiplicity of causes. The fourth is reasonable accuracy. The fifth is mutually related and comparable. The sixth is predetermined objective. The seventh is enumerated or estimated. And the eighth is collected in a systematic manner. We have 8 features, but in economics we know that only we have 6 marks question. Not only, means the largest, highest marks question we will be having of only 6 marks. So 6 marks ke liye 6 points enough hai. Aap any 6 points isme se yaad kar lijiyega. Theek hai? Now the first one, what is aggregate of facts? Aggregate ka matlab kya hota hai? Total facts. एक सिंगल नंबर डजेंट कंस्टिट्यूट स्टैटिस्टिक, मतलब अगर वन सिंगल नंबर विल बी गिवन देन इट विल नॉट बी नोन एज स्टैटिस्टिक्स. सपोज फॉर एग्जांपल देर आर 1000 स्टूडेंट्स इन आर स्कूल स्प्रिंगडेल, तो दिस 1000 स्टूडेंट्स इज ऑफ नो स्टैटिस्टिकल सिग्निफिकेंस, इसका कोई इंपॉर्टेंस नहीं है. बट वेन वी से दैट देर इज 300 स्टूडेंट्स इन आर्ट्स, 400 स्टूडेंट्स इन कॉमर्स एंड 300 इन साइंस इन आर कॉलेज, दैट मीन्स स्टैटिस्टिकल इंफॉर्मेशन. वाई? बिकॉज वी कैन कंपेयर द नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ऑफ कॉमर्स विथ आर्ट्स एंड साइंस और आर्ट स्टूडेंट्स विथ कॉमर्स एंड साइंस. सो वेन एवर देर विल बी नंबर्स ऑफ डाटा गिवन टू यू देन इट इज़ नोन एज एग्रीगेट ऑफ फैक्ट्स. ओके, सिंगल नंबर विल नॉट कंस्टिट्यूट स्टैटिस्टिक्स. So listen what you have to write in your notebooks. You have to write the features headings, the first point aggregate of facts, and these 3 lines you need to write. First, a single number doesn't constitute statistics. No conclusion can be drawn from it. It is only the aggregate number of facts that is called statistics. Only the aggregate number of facts that is called statistics. These all 3 lines is given in your book formation. Okay, beta? Now next, numerically expressed. Numerically expressed is the second point of features. That means statistics is always expressed in numbers and it will never be expressed in qualitative terms such as small, big, rich, poor, etc. इसमें कभी भी नहीं होगा statistics. Statistics हमेशा numbers में ही होगा. If we say that Sachin is short and Salim is tall, then it is not known as statistics. But if it is said that Sachin is 5 feet and Pratham is 2.5 feet, then it will be known as statistics. Okay, bacha? Next point is multiplicity of causes. Statistics are not affected by any single factor. Ek single factor se statistics nahi matter karta hai, but are influenced by many factors. Bahut sare factors se matter karta hai. फॉर एग्ज़ाम्पल अब जो प्राइजेज़ है, जो प्राइस अभी सब चीज़ का राइज़ हो रहा है, मतलब अभी आप देख रहे हैं कि राशन पानी का भी प्राइस पहले से ज़्यादा इंक्रीज़ होने लग गया. ये क्यों हो रहा है? दिस इज़ बिकॉज ऑफ द कोरोना, COVID-19. सो अब ये सिर्फ COVID-19 के थ्रू नहीं है, दिस इज़ अगेन बिकॉज ऑफ लॉकडाउन, दिस इज़ अगेन बिकॉज ऑफ द डिप्रेशन जो अभी चल रहा है. मार्केट में पैसे नहीं है, मार्केट में डिमांड नहीं है. सो दैट इज़ एक ही प्राइस बहुत चीज़ से रिलेटेड हो रहा है, दैट इज़ टर्म्ड एज मल्टीप्लिसिटी ऑफ कॉजेज. नाउ द फोर्थ पॉइंट इज रीजनेबल एक्यूरेसी. रीजनेबल एक्यूरेसी मीन्स दैट द स्टैटिस्टिक्स गिव्स अस रीजनेबल डिग्री ऑफ एक्यूरेसी.
ठीक है, हमेशा हमें स्टैटिस्टिक्स कलेक्ट करते वक्त, स्टैटिस्टिक्स का जो डाटा है उसको कलेक्ट करते वक्त एक्यूरेसी के साथ कलेक्ट करना चाहिए. इफ़ वी डोंट फॉलो द एक्यूरेट प्रोसीड्योर टू कलेक्ट द डेटा, देन इट विल बी ऑफ नो यूज़ टू अस. ओके, देन इट विल बी ऑफ नो यूज़ टू अस. द फिफ्थ पॉइंट इज म्यूचुअली रिलेटेड एंड कंपेरेबल. नाउ सच न्यूमेरिकल्स अलोन will be called statistics which are mutually related and comparable, जिसको आप एक दूसरे के साथ relate कर सकते हो और जिसका compare कर सकते हो, that will only be called statistics. अब जैसे राम is 40 years old but मोहन is 5 feet, तो tall और old का years का कोई value measure नहीं होता है, तो इसीलिए इसको statistics नहीं बोलेंगे. But when we call Ram is 40 years old and Mohan is 20 years old, then it will be called statistics because we can compare those datas. Datas हमेशा same होना चाहिए. अगर एक का साल ले रहे हैं और दूसरे का weight लेंगे तो कभी compare नहीं कर सकेंगे. अगर एक का साल ले लें तो दूसरों का भी आपको साल ही लेना पड़ेगा, यानी years ही लेना पड़ेगा. Understood students? Now come to the next form, that is predetermined objective. What do you mean by predetermined objective? मतलब statistics जब आप collect करते हो तो उसके लिए कोई ना कोई objective उसके पीछे रहता है, कोई ना कोई मकसद उसके पीछे रहता है. अगर मकसद नहीं रहेगा तो आप statistics collect किया हुआ कोई फ़ायदा ही नहीं होगा आपको. ठीक है, next enumerated और estimated. Enumerated और estimated statistics may be collected by enumeration और estimation as well. मतलब enumerate यानी आप ऐसा अनुभव करते हैं कि अनुमान लगाते हैं कि statistics इतना होगा. अगर field of investigation बहुत vast है, then procedure of estimation may be helpful. And if the field of estimation is small या इज़ लिमिटेड, देन एन्यूमरेशन मेथड इज़ अप्रोप्रिएट. जब फील्ड ऑफ इन्वेस्टिगेट, जब आप इन्वेस्टिगेट करने का जो फील्ड है वो ज़्यादा बड़ा होता है तब आपको एस्टिमेट करना पड़ता है, और जब वही फील्ड ऑफ इन्वेस्टिगेशन थोड़ा छोटा होता है तब आप एन्यूमरेट कर सकते हैं. द लास्ट पॉइंट इज़ कलेक्टेड इन अ सिस्टमैटिक मैनर. स्टैटिस्टिक्स को हमेशा सिस्टमैटिक मैनर में कलेक्ट करना चाहिए. अगर आप कलेक्ट नहीं करेंगे सिस्टमैटिक मैनर में तो आप इसका कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं निकाल सकेंगे और वो आपको हेल्पफुल नहीं होगा स्टैटिस्टिक्स का. तो ये सारे 8 के 8 पॉइंट आपको क्या बताता है, फीचर्स ऑफ स्टैटिस्टिक्स. अंडरस्टूड स्टूडेंट्स? ओके, नाउ लेट अस स्टार्ट विद द नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज़ डिफरेंस बिटवीन क्वांटिटेटिव डाटा एंड क्वालिटेटिव डाटा. अब क्वांटिटी डाटा का मतलब क्या होता है? दोज डाटा विच आर एक्सप्रेस्ड इन नंबर्स. जो भी डाटा नंबर्स में एक्सप्रेस हो सकता है उसको क्या बोल सकते हैं हम? क्वांटिटेटिव डाटा. एंड क्वालिटेटिव डाटा का मतलब क्या होता है? द नंबर ऑफ डाटा विच इज़ एक्सप्रेस्ड इन टर्म्स ऑफ एनी क्वालिटी. क्वालिटी मतलब रिच, पुअर, स्मॉल, बिग, ये सब को आप क्या कर सकते हैं? कोई नंबर्स नहीं होता, इसको आप रैंक दे सकते हैं. रैंक दे सकते हैं या बोल सकते हैं मोर और लेस. मोर और लेस के थ्रू इनको डिनोट कर सकते हैं. जैसे आईक्यू लेवल ऑफ डिफरेंट इंडिविजुअल्स. आईक्यू लेवल क्या होता है? किसी का ज़्यादा होता है, किसी का कम होता है, इसको आप नंबर्स में नहीं तोल सकते. तो दैट इज़ नोन एज क्वालिटेटिव डेटा. सपोज आई विल गिव यू एन एग्जांपल नाउ, ब्यूटी ऑफ द इंडिविजुअल्स. नाउ ब्यूटी ऑफ द इंडिविजुअल्स यू कांट गिव नंबर्स फॉर द ब्यूटी. यू कैन ओनली गिव दैम रैंक्स, और यू कैन से दैम दैट शी इज़ मोर ब्यूटिफुल देन द अदर्स. सो दिस इज़ नोन एज क्वालिटेटिव डेटा, वेयर देयर द levels cannot be expressed in numbers. And the quantitative data, suppose कितना income है आपका, या आपने आज इस महीना में कितना खर्च किया, expenditure कितना किया, these all datas can be expressed in numbers. So these are known as quantitative data. Understood students? Now come to the next topic, that is stages of statistical study. स्टेजेस ऑफ स्टैटिस्टिकल स्टडी मैंने आपको पहले भी पिछले क्लास में बताया था कि 5 stages है. द फर्स्ट वन इज़ कलेक्शन ऑफ डाटा. पहले आपको डाटा को क्या करना होता है? कलेक्ट करना होता है. द सेकेंड इज़ ऑर्गेनाइजेशन ऑफ डाटा. और फिर डाटा को क्या करना होता है? ऑर्गेनाइज़ करना होता है, टेबल फॉर्म में बनाना होता है, या टेबल में नहीं, चलो आप ऑर्गेनाइज़ करते हो कि ये बॉयज़ है, ये गर्ल्स है, वगैरह वगैरह. थर्ड स्टेज इज़ प्रेजेंटेशन ऑफ डाटा. अब इस डाटा जो आपने कलेक्ट किया है, ऑर्गेनाइज़ किया है, लड़का लड़की को अलग कर लिया, तो उसको आप प्रेजेंट करेंगे टेबल के फॉर्म में या कोई ग्राफ के फॉर्म में. ओके, द नेक्स्ट इज़ एनालिसिस ऑफ डाटा. एनालिसिस ऑफ डाटा का मतलब होता है कि उसके बाद आप बताओगे कि कितने लड़के हैं, कितने लड़कियाँ, कौन क्या कर रहा है, वगैरह वगैरह. एंड द लास्ट इज़ इंटरप्रिटेशन ऑफ डाटा.
इंटरप्रेट करना, मतलब रिजल्ट निकालना, ये सब कुछ करने के बाद रिजल्ट क्या निकला है आपके क्लास का थ्रू बॉयज़ एंड गर्ल्स, दैट इज़ नोन एज इंटरप्रिटेशन ऑफ डाटा. तो स्टेजेस आर फॉर्म्ड बाय 5 फॉर्म्स. फर्स्ट इज़ कलेक्शन, द सेकेंड इज़ ऑर्गेनाइजेशन, द थर्ड इज़ प्रेजेंटेशन, फोर्थ इज़ एनालिसिस, एंड द फिफ्थ इज़ इंटरप्रिटेशन ऑफ डाटा. नाउ कम टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, दैट इज़ स्टैटिस्टिकल टूल्स. What are statistical tools? The statistical tools are referred to the methods or techniques used for the collection, organization and presentation of data, as well as for the analysis and interpretation of data. Statistical tools kya hai? These refers to the methods or techniques which are used for collection. Matlab jo hum collection karenge, organize karenge, present karenge, analyze karenge, interpret karenge, ye jo 5 stages hai, inko hum kaun se tools ke through karte hain, us tools ko hum statistical tools kehte hain. Ab jaise yahan पेज नंबर 11, आपके बुक के पेज नंबर 11 में एक टेबल बनाया हुआ है, वो टेबल ज़रूर से याद करना है बच्चों. स्टेजेस, स्टेज वन, द स्टेज वन इज़ कलेक्शन ऑफ डाटा, उसका कौन सा टूल्स है, सेंसर्स और सैम्पल टेक्निक्स. फिर स्टेज टू, स्टेज टू है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ डाटा, इसका कौन सा स्टैटिस्टिकल टूल है, एरे ऑफ डाटा एंड टैलीबाज. टैलीबाज हमने क्लास 9-10 में किया ही है आपको मैथ्स में. फिर थर्ड इज़ प्रेजेंटेशन ऑफ डाटा, प्रेजेंटेशन ऑफ डाटा इज़ टेबल्स, ग्राफ्स और डायग्राम्स, इनके थ्रू आप प्रेजेंट कर सकते हैं डाटा को. देन फोर्थ इन एनालिसिस ऑफ डाटा, एनालिसिस कैसे कर सकते हैं आप, परसेंटेज, एवरेज, कोरिलेशन एंड रिग्रेशन, ये सब हम एक एक चैप्टर में पढ़ेंगे अभी बेटा, मीड, मीडियन, मोड वगैरह वगैरह, ये सब होता है एनालिसिस ऑफ डाटा. एंड द लास्ट इज़ इंटरप्रिटेशन ऑफ डाटा, इंटरप्रिटेशन कैसे कर सकते हैं, मैग्नीट्यूड ऑफ परसेंटेजेस, एवरेजेस एंड डिग्री ऑफ रिलेशनशिप between them. So these are the statistical tools which are used for these statistical stages. Okay, now let's move on to the next topic students, that is scope of statistics. Study of scope of statistics includes 3 topics, 3 subtopics. The first one is nature of statistics, the second is subject matter of statistics, and the third is limitations of statistics. The first one, nature of statistics. Statistics is both a science as well as art. Statistics ko science bhi bola jata hai aur art bhi bola jata hai. Kyun? Science mein, as a science, statistics studies numerical data in a systematic manner. Science ke जैसे साइंस में करते हैं हम, स्टैटिस्टिक्स भी वैसे ही नंबर, न्यूमेरिकल डेटा को स्टडी करता है सिस्टमैटिक मैनर में. और आर्ट में क्या करते हैं, स्टैटिस्टिक्स रिलेट्स टू क्वांटिटेटिव डेटा टू द रियल लाइफ प्रॉब्लम. एज एन आर्ट, स्टैटिस्टिक्स जो है वो क्वांटिटेटिव डाटा यानी नंबर, न्यूमेरिकल डेटा को रियल लाइफ प्रॉब्लम के साथ रिलेट करता है, यानी रियल लाइफ प्रॉब्लम्स को नंबर्स में रिलेट करता है. So statistics is both a science as well as an art. Now the next topic is, subtopic is subject matter of statistics. This subject matter of statistics has 2 components. The first one is descriptive statistics and the second is inferential statistics. This descriptive statistics. Descriptive statistics may refers to those methods which are used for collection, presentation as well as analysis of data. आपको सिर्फ ये याद रखना है कि descriptive statistics में क्या होता है, वो methods use किया जाता है जो collection, presentation और analysis में require होता है, जो हमने अभी statistical tools में पढ़े थे. ठीक है, that will only be required here. अब example क्या है, now descriptive statistics is used when we need to estimate average height of the secondary students of our school. अगर secondary students का height produce करना है तो हम कैसे करेंगे, descriptive statistics के through करेंगे. Now inferential statistics. Inferential statistics refers to all such methods by which conclusions are drawn. मतलब जब हम interpret करेंगे data को, the last स्टेज ऑफ स्टैटिस्टिक्स जो है दैट इज़ इंटरप्रिटेशन ऑफ डाटा वेयर वी ड्रॉ कंक्लूजन्स. तो जो ड्रॉ कर रहे हैं कंक्लूजन्स या जो टूल्स हम यूज़ करेंगे ड्रॉ करने के लिए कंक्लूजन्स, दैट इज़ नोन एज इन्फरेंशियल स्टैटिस्टिक्स. That is known as inferential statistics. For example, if your class teacher estimates the average height of the entire class on the basis of average weight,
अगर हम वेट के बेसिस पे हाइट एस्टिमेट कर रहे हैं, दैट इज़ नोन एज इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स. गॉट इट स्टूडेंट्स? सो द थर्ड सब टॉपिक इज़ नोन एज लिमिटेशंस ऑफ स्टैटिस्टिक्स. ओके स्टूडेंट्स, सो वी हैव डन विद द स्कोप ऑफ स्टैटिस्टिक्स. स्कोप ऑफ स्टैटिस्टिक्स में क्या होता है, जैसे मैंने आपको अभी बोला कि स्कोप इंक्लूड्स एवरीथिंग ऑफ स्टैटिस्टिक्स. स्टैटिस्टिक्स में क्या क्या इंक्लूड होता है वो सारा कुछ आप स्कोप में लिख सकते हो. स्टैटिस्टिक्स सबसे पहले क्या चीज़ में हेल्प करता है लोगों को, किस चीज़ में, यानी आम इंसान को स्टैटिस्टिक्स क्या चीज़ में हेल्प करेगा. द फर्स्ट विल बी कि स्टैटिस्टिक्स हेल्प्स टू रियलाइज द इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स इन नंबर्स. कोई भी नंबर में, कोई भी प्रॉब्लम को आप जब नंबर में डिनोट कर रहे हैं तो उसको हम स्टैटिस्टिक्स बोलते हैं. तो आम आदमी को जो भी प्रॉब्लम हो रहा है अगर वो नंबर्स में डिनोट कर सकते हैं तो वो होता है स्कोप ऑफ स्टैटिस्टिक्स. स्कोप के तीन सब पार्ट्स थे, एज आई सेड यू, नेचर, सब्जेक्ट मैटर एंड लिमिटेशंस ऑफ स्टैटिस्टिक्स. तो लिमिटेशंस ऑफ स्टैटिस्टिक्स में आपके पास एज गिवन इन द बुक हैज़ 7 पॉइंट्स. फिर आपको कोई भी 6 पॉइंट्स करने में इजी होगा, आप वही 6 पॉइंट्स कर लीजिएगा. लिमिटेशंस ऑफ स्टैटिस्टिक्स, आपके अगर ये क्वेश्चन आ गया आपको कि स्टैटिस्टिक्स मस्ट बी रिगार्डेड एज एन इंस्ट्रूमेंट ऑफ रिसर्च ऑफ ग्रेट वैल्यू बट सीवियर लिमिटेशंस विच आर नॉट पॉसिबल टू ओवरकम. तो what do you have to write? Severe limitations. Limitations which are not possible to overcome means you have to write the limitations of statistics. मतलब statistics क्यों पीछे रह गया है, वो हर जगह क्यों इस्तेमाल नहीं हो सकता है. तो उसका सबसे पहला पॉइंट है study of numerical facts only. Study of numerical facts हमें क्या बोलते हैं कि statistics सिर्फ numbers में हमें प्रॉब्लम बताता है. कोई भी क्वालिटी सच एज ऑनेस्टी, फ्रेंडशिप, हेल्थ, जस्टिस एट्सेट्रा, ये प्रॉब्लम्स के बारे में स्टैटिस्टिक्स डिस्कस ही नहीं करता. स्टैटिस्टिक्स सिर्फ नंबर्स वाला चीज़ को डिस्कस करता है, इसीलिए स्टैटिस्टिक्स पीछे रह गया है क्योंकि क्वालिटी को इन्होंने कभी भी कंसिडर नहीं किया है. द सेकेंड इज स्टडी ऑफ एग्रीगेट्स ओनली. स्टैटिस्टिक्स हमेशा एग्रीगेट में ही बात करते हैं, कोई भी सिंगल प्रॉब्लम के बारे में ये बात नहीं करता. सपोज़ अगर क्लास टीचर 50,000 अर्न कर रहा है पर मंथ, या कोई भी टीचर 50,000 अर्न कर रहा है पर मंथ, इज़ नॉट कॉल्ड स्टैटिस्टिक्स. बट इट विल बी कॉल्ड स्टैटिस्टिक्स व्हेन ऑल द इनकम ऑफ द टीचर्स प्रेजेंट इन अ स्कूल विल बी एडेड, देन इट इज़ कॉल्ड स्टैटिस्टिक्स. The third point is homogeneity of data an essential requirement. Homogeneity of data means similar nature. Data का similar nature होना चाहिए. जैसे हमने features में बात किया कि एक weight और एक अगर height को हम compare करेंगे तो कभी compare नहीं हो सकता. तो इसीलिए weight को weight के साथ ही denote करना है और height को height के साथ ही denote करना है. Homogeneity means similar नेचर. सो सिमिलर नेचर ऑफ डाटा स्टैटिस्टिक्स करते वक्त ध्यान में रखना पड़ता है. द फोर्थ पॉइंट इज रिजल्ट्स आर ट्रू ओनली ऑन एवरेज. एवरेज बेसिस पर रिजल्ट ट्रू होते हैं क्योंकि सारे जो स्टैटिस्टिकल फाइंडिंग्स होते हैं वो एवरेज पे ही बेस्ड होते हैं. ठीक है, ये नेचुरल साइंस के तरह एरर फ्री नहीं है. स्टैटिस्टिक्स में एरर्स हो सकते हैं. ओके, द नेक्स्ट पॉइंट, विदाउट रेफरेंस रिजल्ट्स में प्रूव टू बी रॉन्ग. अगर इस टॉपिक का कोई रेफरेंस ही नहीं है तो वो रिजल्ट रॉन्ग भी प्रूव हो सकता है. मतलब उसको अगर कोई भी रिजल्ट आप निकाले हो तो उसको डिफाइन करने के लिए, उसको देखने के लिए कुछ एक होना चाहिए. अगर आप उसको समझ ही नहीं पाओगे कि ये आंसर क्यों आया है तो वो उसका रिजल्ट्स रॉन्ग भी हो सकता है. द नेक्स्ट पॉइंट, दैट इज़ द सिक्स्थ पॉइंट, इज़ कैन बी यूज्ड ओनली बाय एक्सपर्ट्स. स्टैटिस्टिक्स सिर्फ एक्सपर्ट्स ही यूज़ कर सकते हैं. जिनके पास नॉलेज ही नहीं है, जिनको पता ही नहीं है कि मीन, मीडियन, मोड के फॉर्मूलाज क्या हैं, तो वो इस स्टैटिस्टिक्स को यूटिलाइज ही नहीं कर सकते, वो स्टैटिस्टिक्स को यूज़ ही नहीं कर सकते. सिर्फ स्टैटिस्टिक्स एक्सपर्ट्स ही यूज़ करते हैं. इसीलिए द लास्ट point of statistics, limitations of statistics is prone to misuse. Statistics misuse भी हो सकता है क्योंकि अगर हम
एजम्पशन लगाएं कि हमारा इकोनॉमिक प्रॉब्लम का ये रिज़ल्ट होगा तो ये स्टैटिस्टिक्स रॉन्ग प्रूव हो जाएगा। इसीलिए हमें अपना जो काम है वो बहुत ध्यानपूर्वक करना पड़ता है। मिसयूज़ ऑफ स्टैटिस्टिक्स इज़ इंडीड इट्स ग्रेटेस्ट लिमिटेशन। द ग्रेटेस्ट लिमिटेशन ऑफ स्टैटिस्टिक्स इज़ इट्स मिसयूज़। गॉट इट स्टूडेंट्स? ओके, नाउ वी विल स्टार्ट। नाउ आई हैव टोल्ड यू that what are the limitations of statistics, and this comes under the scope of statistics. Got it, students?